वेलकम टू कोस्टिफाई इंडिया। आज मैं लेके आई हूँ आपको दिल्ली एनसीआर के सबसे बड़े वेयरहाउस, इलेक्ट्रॉनिक वेयरहाउस में, जिसमें हम बात कर लेते हैं सबसे पहले फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में। इसमें अगर ब्रांड की बात करें तो आपको तोशिबा ब्रांड, वर्लपूल ब्रांड, गोदरेज एंड वोल्टास मिल जाएगा। आप कंडीशन देख सकते हैं, पूरी तरीके से अनयूज्ड है, फ्रेश कंडीशन में मिलेंगे, इनकी पन्नियाँ तक लगी हुई है। स्टार्टिंग प्राइजेस की अगर बात करें तो स्टार्टिंग प्राइजेस हमारे पास मिल जाता है आपको 8,000 में, विद वारंटी ही आपको प्रोवाइड होगा। बात कर लेते हैं हम सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में। सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आपको 8.5 kg से लेके 14 kg तक की मिल जाएंगी। इसमें भी अगर प्राइजेस की बात करें तो 8,000 से हमारे पास स्टार्ट हो जाती है। कंडीशन देख सकते हैं, पन्नियाँ तक लगी हुई हैं, सारी चीज़ें पूरी तरीके से अनयूज्ड है, बस बॉडी पे आपको माइनर से स्क्रैच डेंट मिलेंगे और ये भी आपको पूरे दिल्ली एनसीआर में प्रोवाइड हो जाएंगे विद वारंटी।